अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, की हाल ठीक ठाक हो। देखो जी मस्जिद का काम असी मजदूर मिस्त्रियाँ शुरू करता माशाल्लाह ढाना और यह जगह जी असी इफ्तिताह किया तो यह शुरू हो गया काम। यह देखो यह मस्जिद साड़ी जामिया मस्जिद हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इहदा रकबा 10 मरले सी। तो 10 मरले जगह जी सन जुमे से हले थोड़ी होंदी सी, ईद नमाज के मौके पर भी। तो माशाल्लाह नाल दी जगह विकदी भी सी 7 मरले जगह। तो किसी ने माशाल्लाह बड़ा तामुन किया कि बंदे 40 लाख भेजता, फिर और भी बंदे माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह काम जो है ना शुरू हो गया इंशाल्लाह। रोजाना तो ताज़ा परेड देंगे इंशाल्लाह। मिस्त्री मजदूर आ गए सारे माशाल्लाह, महल्ले वाले सारे इंशाल्लाह, और भी दोस्त बाबा आ रहे हैं इंशाल्लाह। रोजाना पता नवी अपडेट मिलेगी। तुम सारे दोस्तों का तामन करो, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि ये काम जो है ना बड़ा पैसे आना।